हंगर के बारे में सर, तो देर वॉज अ रिसेंट रिपोर्ट विच टॉक अबाउट द इंडिया हैव अ वन ऑफ द हाईएस्ट नंबर ऑफ माल न्यूट्रिशन चिल्ड्रन, राइट? सो व्हाट वी नीड टू नो अबाउट दिस टॉपिक, वन इज हाउ हंगर लिंक विद माल न्यूट्रिशन, देन वी हैव टू सी व्हाट आर द वेरियस टाइप ऑफ माल न्यूट्रिशन. For the means, you need to analyze it. That what is good. हमारी हेल्थ की जीडीपी वगैरह कितनी है. सी इफ आई टॉक अबाउट द हेल्थ, जो आपके हेल्थ का ऐसे होगा, दिस विल बी इंक्लूडेड इन दैट. इफ आई टॉक अबाउट हेल्थ, हेल्थ यू जस्ट नो कि हेल्थ में हमारी आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर कितना, जीडीपी कितना, ठीक है, दैट विल बी अ मोर देन सफिशिएंट. अगर वो आपको डेटा आता है, कोई भी क्वेश्चन ऑन हेल्थ मीन्स में है, यू कैन इंक्लूड दैट, ठीक है. सो आई विल टॉक अबाउट for the reason, that what are the reason कि हमारे malnutrition, first is malnutrition है क्या, whether it is a decrease in nutrient or what, hunger क्या है, hunger is simple insufficient food, अगर मैं simple बात, so it means that for example particular child is getting a insufficient food, तो उसमें malnutrition होगा या नहीं, because nutrient content any, okay. Then the second thing is, it means that if I talk about hunger, जो हमारे food के जो भी grains वगैरह मिलती है ना, wheat and these all things are PDS, and midday meal in a school, right? So if a particular area, for example, पहले मैं overview दे रहा हूँ, then you can write, I will dictate that. For example, if I talk about a particular region, rural area, here the children get insufficient food, उनको food proper मिल नहीं रहा, it means that hunger is there and ultimately malnutrition. Malnutrition are two types. If I talk about rural areas, in rural areas malnutrition is mostly talk about a insufficient nutrient. For example, stunting is there, right? And then wasting of muscles is there, then undernutrition is there. क्योंकि rural area में वो provide हो नहीं रहे. Although in urban area this is problem is there also, but mostly urban area हम क्या देखते हैं, diabetes, high BP, है ना, no, these condition are from a किसे आगे, under nutrition or over nutrition, imbalanced nutrition, right? Imbalanced nutrition, for example, you are taking too much fat and taking less protein, so that is, that will lead to a malnutrition. ठीक है, सो दीज ऑल कंडीशन लीड टू malnutrition. इफ यू पीएससी आस्क यू अ क्वेश्चन, तो एक क्वेश्चन आई थिंक हो गया, लिख लो एक क्वेश्चन लिख लो मीन्स के लिए, डिस्पाइट फास्ट ग्रोइंग इकोनॉमी एंड लार्जेस्ट एंटी malnutrition प्रोग्राम, India has world's worst level of child malnutrition. Despite fast growing economy and largest anti malnutrition program, India has world's worst level
of child malnutrition. Now, this is a standard question and a very important question because malnutrition is again a problem. Now, since the independence, we are focusing on hunger. हम हंगर पर फोकस कर रहे हैं. आपने देखा मिड डे मील वगैरह एंड ऑल दिस पीडीएस में मील और बाकी मिलता है. प्रोटीन सोर्स इज वेरी लेस एज कम्पेयर टू कार्बोहाइड्रेट. हमारा फोकस किस पर है? कार्बोहाइड्रेट. कार्बोहाइड्रेट बट मीन लीड टू अ प्रॉब्लम ऑफ मालन्यूट्रिशन इन इंडिया. सो अब इस क्वेश्चन को टैकल कैसे करें? सी सिंस द 1991 इंडिया की इकॉनमी ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है. बट जो ICDS है दैट इज एंटी मालन्यूट्रिशन प्रोग्राम इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम. We started it in 1975. So this will be an intro. ठीक है? 1991 से economy almost doubled, but we started 1975 में हमने integrated child development scheme start की. ये मैं आपको इसका answer बता रहा हूँ. ठीक है? It means that now in 1975 India among the fewest countries which started the anti malnutrition program. It means that India ने बहुत पहले start कर दिया था. The other countries are starting recently. So even in spite of this, India have a largest number of malnutrition. तो ये आपकी intro होगी इस question. ठीक है? बाकी हम answer करते हैं. See, if I talk about health, reason की बात कर लेते हैं. One is health expenditure. No, in this is a data which you can use anywhere. अगर आपको ऐसे आता है हेल्थ में वहाँ पर भी आप यूज करो तो ये हेल्थ में इसके अलावा और डेटा भी यूज होता है. नो GDP टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर जो है हमारा वो GDP का कितना परसेंट है? कोई भी आइडिया हो आइडिया चलता है. 3.9. टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर की बात करूँ. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट गवर्नमेंट्स हेल्थ एक्सपेंडिचर. इसमें फर्क है. इट इज 3.9. अगर मैं गवर्नमेंट की बात करूँ वो कितना GDP का? 1.3. ठीक है? क्लियर? दिस इज इम्पोर्टेंट डेटा. सो इट मीन्स दैट इफ आई टॉक अबाउट टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर आई एम टॉकिंग अबाउट टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर में क्या क्या आएगा? वन इज गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट दे रही है विच इज 1.3% अराउंड 1.3% रिसेंटली बजट में उन्होंने बोला ही नहीं कितने परसेंट. ठीक है? बट टोटल इतना है 3.9. इट मीन्स द रिमेनिंग इज फ्रॉम प्राइवेट सेक्टर. ठीक है? प्राइवेट सेक्टर में आएगा कहाँ से? आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर. फॉर एग्जाम्पल आप प्राइवेट हॉस्पिटल में गए हो and you are paying at that hospital, वो उसमें include होगा private. So India की condition problem क्या है? Problem is if I compare this government expenditure, world की average क्या है? 6%. Now this is important. You have to compare with the India with the world. Now world's GDP expenditure is 6%. If I talk about US and other countries, India कितना है? 1.3, which is very less as compared to this. So it means हमारा reason ये आ गया. Solution क्या होगा? We have to increase this percentage, government expenditure. अब government की जो national health policy है, which says that our target is 2.5% of GDP. By 2025, this is our target. Now, if now, बोला किसी ने? हाँ फिर बोला. Okay, दोबारा बोल दीजिए. If national health policy's target is 2.5% by 2025, it means that suppose हमने ये achieve कर लिया by 2025, even then it is much more less than the world health. So it means that one of the reason for the poor health in India, we have poor health मतलब whether it's a malnutrition hunger or any other disease and all these things, right? It means that one of the prime issue is low government expenditure on health. अगर आपको for example
यू आर पेइंग 2 लाख ऑन अ प्राइवेट हॉस्पिटल, आप प्राइवेट हॉस्पिटल में गए हो, आपने 2 लाख दे दिया, कहाँ से दोगे? सेविंग से। तो सेविंग कम होगी तो क्या होगा? इन्वेस्टमेंट विल डिक्रीज। अब अगर इन्वेस्टमेंट डिक्रीज होगी, वी हैव कवर्ड द सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट इन लास्ट क्लास, राइट? सो इन्वेस्टमेंट डिक्रीज होगी तो वो पूरा जो फ्लो चार्ट मैंने बनाया था दैट विल बी देयर। सेकंड इज दैट फॉर एग्जांपल अ पर्सन हू हैव अ 5 लाख सेविंग, ठीक है, अब उसका 2 लाख तो चला गया प्राइवेट में, कितना बचा? 3 लाख। अब उसने अपने बच्चे को यूपीएससी की तैयारी करवानी, कहाँ से करवाया, है ना? 5 तो लगता है, आप पता होगा कितना आपका एक्सपेंडिचर है फुल ईयर का। नहीं, वो दूसरे खर्चे के निकाल, वो पीजी वगैरह सारा डाल दिया, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर प्रॉब्लम आई, इट मीन्स दैट इट विल ऑल्सो डिक्रीज एजुकेशन, राइट? क्योंकि एजुकेशन कम बचे लेंगे, और क्या इम्प्लीकेशन होगी? यू नो ऑल दीज इम्प्लीकेशन, बट सोचने की जरूरत है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर कम है, इट मीन्स दैट अगर कोई अनएम्प्लॉयड हो जाता है देन जॉब अपॉर्चुनिटी, राइट, जॉब अपॉर्चुनिटी डिक्रीज होगी बिकॉज डिक्रीज इन सेविंग लीड टू अ डिक्रीज इन इन्वेस्टमेंट। अगर इन्वेस्टमेंट डिक्रीज होगी क्या होगा? एम्प्लॉयमेंट डिक्रीज होगी एंड अल्टीमेटली वो साइकिल पूरा चलता रहेगा। दैट इज वो साइकिल को क्या कहते हैं? विशियस साइकिल, राइट? लास्ट क्लास में हमने क्लियर है कंपेरिजन, क्लियर है ना हाउ टू कंपेयर? वन इज हेल्थ एक्सपेंडिचर, GDP is total health expenditure is 3.9 and government expenditure is 1.3, ठीक है, but world average is 6%. If I talk about health policy, उसका target है 2.5, which is again lower than this. So it means that our target is much lower than what India need to reduce the malnutrition. Clear? Okay. So next thing is out of pocket expenditure. ये economic survey ने graph दिया है, ये इसको कर दो क्लियर, डन, ओके। सेम मींस यू हैव टू कंपेयर दीज डेटा, अदरवाइज बिकॉज व्हेन यू आर सेइंग दैट इंडिया एक्सपेंडिचर इज वेरी लेस, यू हैव टू जस्टिफाई कि क्यों है क्यों लेस, ठीक है। जो इकोनॉमिक सर्वे दिस ईयर दिया है, ठीक है, डेटा this is 30.6%, this is 60.6%. इसमें आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर कौन सा होगा? ऊपर वाला, दिस इज आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर, दिस इज गवर्नमेंट हेल्थ एक्सपेंडिचर, जो इकोनॉमिक सर्वे ने ग्राफ दिया है, दिस इज द डेटा ऑफ 2015-16। ठीक है, अब इससे हमें सिग्निफिकेंस क्या है? इससे नो वेदर इट इज अ गुड और बैड, बैड ही है, हाँ जी, बैड। सी out of pocket expenditure means private expenditure, right? So if a country where the out of pocket expenditure is around 60%, it means that people have to pay more for the health, or ultimately usse kya decrease hoga? Saving, and ultimately wo sara cycle will chale, clear? Now this is the data, but if I talk about World Bank, matlab ye aapko data आपकी हेल्थ के लिए हो जाएगा पूरा टोटल, ठीक है। इफ आई टॉक अबाउट वर्ल्ड बैंक विच सेज दैट इंडिया की जो गवर्नमेंट पब्लिक एक्सपेंडिचर है वो कितना है? 30% एंड प्राइवेट एक्सपेंडिचर इज 70%, ठीक है, क्लियर? इसमें डाउट है? आप जस्टिफाई कर दोगे ना? ये उसने आउट ऑफ पॉकेट इज वन ऑफ द वी कैन से पार्ट ऑफ प्राइवेट एक्सपेंडिचर, आउट ऑफ पॉकेट है, उसके बाद प्राइवेट कोई एजेंसी वगैरह जो फ्री ऑफ कॉस्ट काम करती है, सलमान खान बीन बीन ठीक है, क्लियर है, ठीक है।
सी इट मीन्स दैट आउट ऑफ वी हैव टू डिक्रीज आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर. तो आप पेपर में एनालिसिस कैसे करोगे? वन यू हैव टू मेंशन वन रीजन इज लेस गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, है ना? इसके अंदर ही सब पार्ट बन रहे हैं. इफ आई कंपेयर टू अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड बैंक डेटा 70% ऑफ इंडियाज हेल्थ एक्सपेंडिचर इज फ्रॉम प्राइवेट सेक्टर एंड 30% इज फ्रॉम पब्लिक सेक्टर. यूके में कितना है पब्लिक प्राइवेट एक्सपेंडिचर? If I talk about UK, 83% is public expenditure. Now, here you can compare India with the UK, right? क्योंकि health standard वहाँ पर बहुत high है, है ना? If I talk about UK, 83% is from public expenditure and just 17% from private. But in India, 30% is from public and just 70% is from private. Clear? Data के base पर answer हो जाएगा ना? आपको आउट ऑफ पॉकेट पे भी क्वेश्चन आ सकता है. फॉर एग्जाम्पल दे कैन आस्क यू इन कंट्री लाइक इंडिया वेयर द आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर इज वेरी हाई, डू यू थिंक इंडिया विल अचीव और एलिमिनेट अ मॉल न्यूट्रिशन टारगेट्स एंड ऑल दिस. देन यू हैव टू यूज दिस डेटा कि आउट ऑफ एक्सपेंडिचर हमारा कितना है एंड प्राइवेट एक्सपेंडिचर कितना है इंडिया का एंड यूके का कितना है. इवन इन चाइना द दिस पब्लिक एक्सपेंडिचर इज 56% एंड प्राइवेट इज 40%. ठीक है. नाउ सेकंड थिंग इज द सेकंड रीजन फॉर मालन्यूट्रिशन इन इंडिया इज सोशल एक्सक्लूजन. सोशल एक्सक्लूजन को कैसे जस्टिफाई करते हैं? If I talk about malnutrition, it is more prominent in states like UP, Bihar, Jharkhand. So it means that it is more prominent in particular area. एक तो area wise आप justify करोगे, ठीक है? One is more prominent in few states. For example, Bihar, UP. The second thing is urban versus rural. ठीक है. The third thing is higher caste versus lower. As you know, ठीक है, ये होगी. Urban rural में क्या आएगा? Rural area. In rural areas, the chances of malnutrition are more. The reason is lack of services. आपका जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है ना, मिड डे मील एंड ऑल दीज थिंग, कई रूरल एरिया जहाँ तक अभी तक पहुँची नहीं आई नहीं. सेकेंड थिंग इज हायर कास्ट वर्सेस लोअर कास्ट. मल्टीडाइमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स मैंने करवाया था ऑलरेडी, है ना? उसमें क्या बोला है? दैट द मोस्ट ऑफ द पीपल इन अ पॉवर्टी इज फ्रॉम अ एस टी एंड मुस्लिम, राइट? द लोअर कास्ट पीपल आर मोर इन अ पॉवर्टी. सो इट मीन्स दैट malnutrition is more in a lower caste as compared to upper caste. Clear? ये तीनों basis पर हो गया. The third thing is lifestyle. Lifestyle में क्या आएगा? मैकडॉनल्ड वगैरह हो गया, ये बाहर लगे हुए हैं, बर्गर वगैरह नहीं होता है ना. सो इट मीन्स दैट आवर लाइफ स्टाइल इज नॉट वी कैन से अकॉर्डिंग टू अ हेल्थ, है ना? वी मोस्टली फोकस हम किस पर करते हैं? जो चीज़ सस्ती है वो खा लीजिए, ठीक है? ऐसे ही होता है. एंड अल्टीमेटली इम्बेलेंसिंग डाइट. इट मीन्स बिकॉज प्रोटीन इज आर वी कैन से वन ऑफ द कॉस्टली सोर्स इन इंडिया, कंट्री लाइक इंडिया, वेदर इट्स अ मिल्क और पनीर और नॉन वेज है एंड ऑल दीज थिंग्स. सो इट मीन्स दैट आवर फोकस इज ऑन ईजी फूड. सो वेन यूर फोकस ऑन ईजी फूड इन इंडिया, ईजी फूड इज और फास्ट फूड इज मोस्टली फोकस्ड ऑन अ फैट एंड कार्बोहाइड्रेट सोर्स.
इट मीन्स दैट अल्टीमेटली देर विल बी अ लेस प्रोटीन, और लेस प्रोटीन से क्या होगा, मसल वास्टिंग इज देयर राइट, ग्रोथ नहीं होगी. सो अल्टीमेटली माल न्यूट्रिशन इज द थर्ड वन इज मदर्स हेल्थ. फोर्थ वन how the mother's health is linked with malnutrition. Yes. If the mother's health, for example, again, focus कहाँ पे रहेगा हमारा? Social exclusion. That a mother from a poor family get a less nutrients during a pregnancy and ultimately lead to a malnutrient or stunted or muscle wasting child, low weight child, low health but child. Clear? ठीक है. The next one is government's poor implementation. इसमें क्या आएगा? One is ICDS. अभी मैं इसको लिखवा देता हूँ ये लास्ट. ये तो क्लियर है ना, इसमें तो कोई आपको डिस्कस करने वाली बात नहीं. वन इज हेल्थ एक्सपेंडिचर, वी हैव डिस्कस्ड ऑल डेटा. सोशल एक्सक्लूजन, देन लाइफस्टाइल, then mother's health, and then ultimately government's poor implementation. For example, ICDS, Integrated Child Development Scheme. In Integrated Child Development Scheme, which was started in 1975 and then they restructured in 2012, the most of the focus is on 3 to 6 year child. But according to scientists, first 1000, ये सुन लो मैं लिखवा देता हूँ, ठीक है? First 1000 days are very क्रूशियल फॉर चाइल्ड है. फर्स्ट 1000 डे का मतलब है अराउंड 2 ईयर आफ्टर बर्थ एंड 9 मंथ ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी. टोटल फ्रॉम द कंसीव, चाइल्ड वाज कंसीव हुआ 2 ईयर, इट मीन्स दैट दीज 3 ईयर आर वेरी इंपॉर्टेंट. फर्स्ट 1000 डेज राइट, बट द फोकस ऑफ आवर स्कीम इज ऑन फ्रॉम अ 3 to 6 ईयर. इट मीन्स दैट वी आर मिसिंग अ फर्स्ट 3 ईयर which are crucial for child health. That is a, we can say, inefficient way to curb malnutrition. Second, हमारा जो पोषण अभियान है ना, अब उसकी भी एक रिपोर्ट आई रिसेंटली दैट MP misused the all funds given in a पोषण. ठीक है, दो स्कीम है जो गवर्नमेंट की मेजर है. देन मिड डे मील, अभी आई थिंक कल के था हिंदू में आया, कितनी 390 टोटल साल में है ना जो कंप्लेंट आई है कि अनहेल्दी फूड ना मिड डे मील हो गई, वो बच्चे बीमार हो गए काफ़ी. ठीक है, तो लिखो इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम. इसमें गवर्नमेंट पुअर हेल्थ इंप्लीमेंटेशन. वन इज इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम ICDS. इट वॉज स्टार्टेड इन 1975 and then restructured in 2012. Now this is a 1975 and then restructured in 2012. Now this is important for the prelim. Prelim में आपको, because these days UPSC is asking a lot of questions about the history of a particular scheme and all this. ठीक है, देखो, it provide preschool education. न्यूट्रिशन, प्री स्कूल एजुकेशन, न्यूट्रिशन, एंड कैटर 3 to 6 ईयर ऑफ एज, एंड कैटर 3 to 6 ईयर ऑफ एज चिल्ड्रन. 3 to 6 मैंने भी बताया ना दैट द फोकस इज ऑन 3 to 6 ईयर एंड this gap from the first two ये missing है. but scientists क्या कह रहे हैं that first 1000 days are crucial. it means that according to scientists this period is crucial. हमारी स्कीम किस पर फोकस कर रही है, on this age. clear, अब तो clear. okay, leaving out under 3 year children. Leaving out under 3 year children. The second one is पोषण अभियान.
क्वेश्चन हो गया, स्पेलिंग क्लियर है ना? क्वेश्चन हो गया, पंजाबी में या हिंदी में लिख लो। नेशनल न्यूट्रिशन मिशन भी कहते हैं, ये कितने में स्टार्ट हुआ? 2018 स्टार्टेड इन 2018 मिशन, न्यूट्रिशन मिशन। नंबर टारगेट इज, टारगेट लिखो, रिड्यूस स्टंटिंग, ब्रैकेट में लिखना 2% स्टंटिंग। वो दूसरे बाइक वाले नहीं है, वो दूसरा स्टंट मत लिख देना यार, स्टंटिंग होता क्या है? हाइट का बैरियर। यस, रिड्यूस स्टंटिंग 2%, अंडर न्यूट्रिशन बाय 2%, अंडर न्यूट्रिशन भी बाय 2%, अनेमिया बाय 3%, एंड रिड्यूस लो बर्थ वेट बाय 2% पर एनम। ये सारे पर एनम। नो हियर यू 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 पी लो बर्थ वेट, रिड्यूस लो बर्थ वेट बाय 2%, रिड्यूस लो बर्थ वेट बाय 2%। इन दिस यू हैव टू रिमेंबर जस्ट एनीमिया, कि एनीमिया का 3% है, बाकी का कितना है? 2%। ये प्रीलिम के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है? ये काम कैसे करता है? कन्वर्जेंस ऑफ ऑल स्कीम्स, जो पहले जो हमारी स्कीम थी, ऐसा नहीं है कि इतनी अलग स्कीम शुरू करते हैं, ठीक है? तो इसके जो पिलर है, ICDS, फूड एंड न्यूट्रिशन, फूड एंड न्यूट्रिशन, ORS एंड जिंक। ORS जिंक की वो देते ना टैबलेट, ORS जिंक, जिंक डालते हैं। रिपीट करो, रिपीट करो। ICDS, फूड एंड न्यूट्रिशन, देन ORS जिंक, फूड फोर्टिफिकेशन। फूड फोर्टिफिकेशन क्या है? जैसे वे हमारा आता है आयोडीन, नमक में साल्ट में आयोडीन डालते हैं, दैट इज अ फोर्टिफिकेशन आफ्टर द फॉर्मेशन, नॉट ड्यू, दिस इज नॉट अ लिंक विद द जेनेटिकली मॉडिफिकेशन। जेनेटिकली मॉडिफिकेशन इज अ बायो फोर्टिफिकेशन, दैट इज अ डिफरेंट थिंग, दिस इज अ नॉर्मल फोर्टिफिकेशन। क्लियर? नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर द ब्रीडिंग। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज रिपोर्ट, फूड एंड न्यूट्रिशन सिक्योरिटी, इसी के बीच में इसी की रिपोर्ट आई है ना, पता है? Yes. फूड एंड न्यूट्रिशन सिक्योरिटी एनालिसिस इंडिया 2019, फूड एंड सिक्योरिटी एनालिसिस, फूड एंड न्यूट्रिशन सिक्योरिटी एनालिसिस इंडिया 2019। कौन रिलीज करता है रिपोर्ट? दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर द प्रीलिम, ये प्रीलिम के लिए फैक्ट है, हम साथ में करेंगे। यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, UNWFP, अलॉन्ग विद इंडियन गवर्नमेंट, ठीक है? यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। सी, अब इसने बोला क्या है? वन इज नाउ इफ यूपीएससी आस्क यू वेदर इंडिया रिड्यूस्ड माल न्यूट्रिशन और नॉट, मीन्स में क्वेश्चन आ जाता है पूरी तरह, ये भी माल न्यूट्रिशन का जो क्वेश्चन है। इन दिस यू हैव टू शो दैट ऑल दो इंडिया रिड्यूस्ड माल न्यूट्रिशन, बट हमारा टारगेट अभी अचीव नहीं हो रहा है, वी हैव टू डू लॉट ऑफ थिंग्स। बट वेन यू से दैट ऑल दो इंडिया डिक्रीज इट्स माल न्यूट्रिशन, यू हैव टू जस्टिफाई कि कितना डिक्रीज होगा, है ना? दैट इज वी कैन जस्टिफाई दैट थिंग बाय दिस रिपोर्ट। वन इज स्टंटिंग, स्टंटिंग कितनी कम हुई है? फ्रॉम 2005-6 टू 2005-6 में लेवल कितना था? 48%, एंड बाय 2015-16 द लेवल डिक्रीज टू 38.4%। स्टंटिंग 2005-6 लेवल है 48%, and it reduced to 38.4% by
2015-16. Then next is underweight. Underweight का 2005-06 का level है 42.5%. And now it decreases to 35.7. Now means 2015-16. Year वही रहेगा same. Underweight 2005-06 का level है 42.5%. Reduced to 35.7% 2015-16. Clear? Now we talk about 40% of SPSC children are stunted. जो हमने already discuss किया. 40% of SP children are stunted. It means that poor caste. They are more malnutrition. There is more malnutrition as compared to upper caste. Clear? Now what will be the impact? Impact क्या आएगा? That is more important. Clear? कर दो लोग. Now what will be the impact? अभी हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होगा. See again it is a cycle. अगर आप मैं फ्लो चार्ट बना तो ऐसे ड्रॉ करना है. तो फर्स्ट थिंग इज माल न्यूट्रिशन इन प्रेग्नेंट वुमन. इसका इफेक्ट क्या होगा? लो वेट बेबीज. ठीक है, क्लियर है इतना. देन इंपैक्ट विल बी स्टंटेड एडोलेसेंट, है ना. देन अगेन स्टंटेड एडल्ट. ऐसे ही होगा. इट मीन दैट if a child who have a low weight at a birth, right, ultimately uski adolescent age may be decrease in height or low weight can be there, and then at a adult age same condition will be there. Theek hai, clear. Now what will be happen after this? Agar to female hai, hai na, it means that wo cycle complete ho jayega. Again if this is a stunted or malnutrition female, right, तो वहाँ पर प्रॉब्लम क्या आएगी? अल्टीमेटली ड्यूरिंग अ प्रेगनेंसी सेम कंडीशन विल बी देयर. इफ दैट इज अ मेल, ऑल्दो इट विल इंपैक्ट टू प्रेगनेंसी ऑल्सो, इफ इट इज अ मेल तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा? लो वर्क कैपेसिटी. लो वर्क कैपेसिटी आएगी. लो वर्क कैपेसिटी से क्या होगा? लेस लाइवलीहुड, राइट, अर्निंग डिक्रीज इन, अर्निंग डिक्रीज इन सेविंग इन्वेस्टमेंट, एंड वो सारा फिर वो साइकिल चलेगा. सी थिंग्स विल बी रिमेन सेम. जो हमने इन्वेस्टमेंट सेविंग में किया था उसमें भी हमने फ्लो चार्ट बनाया दैट हाउ दीज थिंग्स आर इम्पैक्टेड. अब इसमें भी दो वर्ड एक्स्ट्रा ऐड हो रहे हैं, रिमेनिंग साइकिल विल बी रिमेन सेम. सो 60% ऑफ आंसर विल बी ऑलवेज बी सेम इन मेंस, बट 40% विल जस्टिफाई वेदर यू आर गेटिंग हायर और लोअर मार्क्स. दैट इज नो, इट मीन्स दैट ऑन अ मेन इम्पैक्ट क्या होगा? लो वर्क कैपेसिटी. द सेकेंड थिंग इज डिक्रीज इन अर्निंग. उसके बाद क्या आएगा? डिक्रीज इन सेविंग, एंड देन डिक्रीज इन इन्वेस्टमेंट, और वो अनएम्प्लॉयमेंट का साइकिल वो पूरा चलेगा. इट मीन दिस इज ऑल्सो अ विशियस साइकिल. क्लियर? विशियस साइकिल होता क्या है? लास्ट क्लास में करवाया था ये जो आया नहीं है, ये भी विशेष है. क्लियर? ये हो गया. ओके, डन है. वन इज मालन्यूट्रिशन इन प्रेग्नेंट वुमेन, देन लो वेट बेबी, स्टंटेड एडोलेसेंट, स्टंटेड एडल्ट. अगेन इट विल फुलफिल दिस आल्सो. इवन यू कैन इंक्लूड द ओल्ड एज. ओल्ड एज में क्या होगा? यू कैन से ओल्ड एज डिजीज बर्डन विल इंक्रीज, है ना.
भाई वो अगर बैलेंस डाइट ही नहीं है तो और कंडीशन ये देखो, क्लियर है, हो गया। द सेकेंड ग्राफ इन इम्पैक्ट दैट वी कैन मेक malnutrition, no, it will have a three impact. One is the short term impact of malnutrition. Second is long term. In short term, first is brain development का impact होगा malnutrition. The second one is low muscle growth. The third one is imbalanced metabolism. See, with the low brain development से क्या होगा? लो एजुकेशन परफॉर्मेंस ऐसे होगा, है ना। नाउ दिस इज अगेन अनदर एरिया वेयर यू कैन लिंक ऑल दीज थिंग्स। अब यहाँ पर अगर एक ऑन पेपर क्वेश्चन यू कैन ऑल्सो लिंक द थिंग्स एट हेयर, फॉर एग्जाम्पल ब्रेन डेवलपमेंट। मोस्ट ऑफ द मान्यूट्रिशन कौन से एरिया में? रूरल एरिया में। अर्बन एरिया में कहाँ पर जा रहे हैं? जो इंटेलिजेंट मतलब हायर डिग्री वगैरह ले लीजिए, फॉरन जा रहे हैं। That is a brain drain. It means that in urban area problem is of brain drain, in rural area problem is of brain drain. तो दोनों तरह से हम, ठीक है। The second is low muscle growth से क्या होगा? Low work capacity. Now, imbalance metabolism lead to a obesity, diabetes, BP, sugar वगैरह जो भी उनका सारा चीज है प्रॉब्लम। डिक्टेट करूँ या इसमें? See, one is the malnutrition. The short term effect of malnutrition is one is brain development. Second one is low muscle growth. The third one is imbalance in metabolism. The long term impact of is from the brain development से long term impact क्या आएगा? Low education performance, right? From the muscle growth, low work capacity, and from the imbalance in metabolism, the various disease we can say the disease of rich people, whether it's a BP, sugar, and all this. Clear? हो गया कंप्लीट आंसर। सो दीज ऑल आर वेरी यूडिशन, ऐसा है। यू कैन राइट इन पैराग्राफ ऑल्सो इन एग्जाम, बट इफ यू ड्रॉ दीज टाइप ऑफ नो चार यू कैन गेट अ बेटर मार्क्स। ऐसे क्वेश्चन में तो कम से कम जहाँ पर बनते हैं वहाँ पर तो ड्रॉ कर देते हैं, राइट। द सेकेंड इज इलेक्ट्रिक वेरिएबल। हाँ जी, मालन्यूट्रिशन आर टू टाइप्स। वन इज अंडर न्यूट्रिशन। इन अंडर न्यूट्रिशन स्टंटिंग इज देयर, मसल वास्टिंग इज देयर, प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन जिसमें क्वाशियोकर मलास्मस इज देयर, राइट। इसका मतलब अंडर न्यूट्रिशन है। माल न्यूट्रिशन मीन्स इम्बैलेंस। इट मीन दैट माल न्यूट्रिशन ऑल्सो इंक्लूड एक्सेस ऑफ न्यूट्रेंट एज वेल एज इनसफिशियंट न्यूट्रेंट एज वेल। इनसफिशियंट की स्टंटिंग वास्टिंग एंड ऑल दिस थिंग, एक्सेस ऑफ न्यूट्रेंट, फॉर एग्जाम्पल किसी ने फैट एक्सेस ले ली, that will lead to a high blood pressure, heart disease, obesity and all these. Clear? So it means that these diseases are mostly focusing urban areas, right? Where the rich people, because tabhi to hoga na, because poor area mein kya hai, hunger is there. So mostly the wasting and all these things are hit by a poor hit to a poor people, as compared to other imbalance in metabolism is mostly focusing urban areas. Clear? The next is electric vehicle. ये हो गया done।